Hello everyone. So today we have current affairs of 27th and 28th. I have included some news from 26th also. 26th was a holiday, so there is now very few news. So basically we'll focus on 27th and 28th. So these are the current affairs from PIB, Down to Earth, All India Radio. So here we have a news about cheetah, then we have about genetically engineered trees, then we have about Indus Water Treaty. And we have a versatile ingredient, that is Manipur's hemang. It is very famous. It's a cuisine. It's used in a cuisine. Then halwa ceremony, that is related to budget. Then we have EPFO. There is a scheme, Nidhi Aapke Nikat. So we have to learn about EPFO. Then G20, we have Troika. We have Sherpa. And the center establishes three grievance appellate committees. Based on the recently amended IT rules and water treaty. Then we have Manthan related to Panchayati Raj. Then the world's first international COVID vaccine. Then DRI, that is Director of Revenue Intelligence. It detects 18 non-indigenous animals and checked in baggage. We have Ekalavya model, residential schools, and we have the ONGC's iconic Sagar Samrat. Okay, fine. So the first topic is South Africa confirms MOU to translocate more than 100 cheetahs. So it is not a new news. The news has been, we have explained in January. If you can go through the previous current affair videos, you will come to know. We have covered there also. So tail cheetahs will be brought to India annually for next 10 years. 10 saal ke liye, next 10 saal ke liye annually 12 cheetahs will be brought to India. Okay, so South Africa has confirmed the signing of a MOU, that is Memorandum of Understanding, with India. So reintroduction of cheetah is going on. Now the terms of MOU was like it will be reviewed every 5 years. These are all the stakeholders. NTCA is also a stakeholder, Wildlife Institute of India, that is the headquarter in Dehradun. NTCA came from WPA Amendment Act of 2006. Okay, so recently 8 cheetahs have landed in Gwalior from Namibia's capital, that is Windhoek, and reintroduced in Kuno National Park in Madhya Pradesh. So some earliest historical references, like the cheetahs are found in classical Greek records of India from Strabo about 200 years before the common era. Mughal period mein bhi cheetahs were used extensively. Akbar ne 1000 cheetahs, he had 1000 cheetahs. Phir central India, particularly the Gwalior region, had cheetahs for a very long time. Various states including Gwalior and Jaipur used to hunt cheetahs. Lekin independence ke baad, the country's last spotted cheetah died in the Sial forest of Chhattisgarh, Koria district in 1942. And finally, this animal was declared extinct in 1952. Okay, now some facts. It is the oldest of the big cat species. Ancestors can be traced back to 8.5 million years. Number of cheetahs, aaj ke date mein globally mein, it is under 7,500. IUCN ka jo red list hota hai, cheetah ko status vulnerable mila hai. The Asiatic cheetah and Northwest African cheetah are critically endangered. Okay, cheetahs have lost 90% of their global habitat. They now live in 9% of its historic range. So these are some facts you can remember. Now some more information. The first plan to reintroduce the cheetah. First plan were taken in 1970s. Okay, with negotiations with Iran. अभी अफ्रीका के साथ चल रहा है, साउथ अफ्रीका के साथ, नामीबिया से. लेकिन पहले जो नेगोशिएशन हुआ था वो ईरान के साथ हुआ था, देन अंडर द शाह मोहम्मद रेजा पहलावी. ईरान चीता वेर एशियाटिक लाइक इंडियाज एक्सटिंक्ट एनिमल्स. प्लान क्या था? द प्लान वॉज टू एक्सचेंज एशियाटिक लायन, जो हमारे पास है, फॉर एशियाटिक चीतास. लेकिन ये इतना सक्सेसफुल नहीं हो पाया. ओके, फिर और एक अटेम्प्ट हुआ 2009 में, इट वॉज ऑल्सो विदाउट सक्सेस. फिर ईरान वुड नॉट परमिट ऑल्सो, क्लोनिंग ऑफ चीतास के लिए भी परमिशन नहीं दिया. फिर एक 2012 में सुप्रीम कोर्ट ने एक स्टे ऑर्डर लगा दिया. देन इन 2020
साउथ अफ्रीकन एक्सपर्ट्स विजिटेड 4 पोटेंशियल साइट्स, वहाँ से आए थे साउथ अफ्रीका से, कुनोपालपुर, नौरादेही, गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एंड माधव नेशनल पार्क, ये सब के सब मध्य प्रदेश में है। फिर प्रोजेक्ट चीता हुआ, ओके, नाउ इट इज़ द वर्ल्ड्स फर्स्ट इंटर कंटिनेंटल ट्रांसलोकेशन प्रोजेक्ट, इंटर कंटिनेंटल, एक कंटिनेंट से दूसरे कंटिनेंट से ट्रांसलोकेशन हो रहा है चीता का। को एग्जिस्टेंस अप्रोच, इंडिया हैज़ ऑप्टेड फॉर दिस अप्रोच, इट इज़ इवन मोर यूनिक बिकॉज दिस इज द फर्स्ट टाइम चीताज विल बी री इंट्रोड्यूस्ड इन एन अनफेंस्ड प्रोटेक्टेड एरिया। ओके, सो सम इंफॉर्मेशन अबाउट कुनोपालपुर, ये मध्य प्रदेश में है, नो नीड टू रिमेंबर दिस ईयर्स, नॉट रिक्वायर्ड। सो इट इज़ अ पार्ट ऑफ काठियार गिर ड्राइव डिसीडियस फॉरेस्ट। नाउ कुनोपालपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इज अंडर वे टू बिकम इंडियाज सेकेंड होम फॉर एशियाटिक लायन, एशियाटिक लायन गुजरात में मिलता है, ओके, अभी यहाँ पे भी मिलेंगे। सो कुनो नेशनल पार्क यहाँ पे नॉर्थ मध्य प्रदेश में, माधव नेशनल पार्क, पन्ना नेशनल पार्क इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, फिर बांधवगढ़ नेशनल पार्क इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, फॉसिल नेशनल पार्क इज़ इंपॉर्टेंट, ओके, सो दीज 3-4 नेशनल पार्क्स आर इंपॉर्टेंट फ्रॉम प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू, यू कैन गो थ्रू ऑल दिस इन डिटेल। अगर आपको और एक क्वेश्चन आता है कि टू अरेंज फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट और नॉर्थ टू साउथ विंध्यास, फिर सतपुरा, ये आ जाएगा सतपुरा रेंज, ओके, ये मैकाल रेंज आ जाएगा, यहाँ पे महादेव रेंज है, ओके, सो दीज आर सम इम्पोर्टेंट लाइक मैपिंग, ओके, फाइन। नेक्स्ट टॉपिक इज जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्रीज। नाउ एक आर्टिकल आया था डाउन टू अर्थ में, आर जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्रीज रियली द फ्यूचर, अभी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स हम तो पढ़ते हैं, इट इज़ अ वेरी कॉमन टॉपिक ना, व्हाट अबाउट जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्रीज। सो अभी क्या हो क्या रहा है, द US मल्स ओवर रिलीजिंग जेनेटिकली इंजीनियर ट्रीज इन द वाइल्ड। US चाहता है कि जेनेटिकली इंजीनियर ट्रीज को वाइल्ड पे लाइक इट शुड बी देयर, ओके। नाउ एक्सपर्ट्स वार्न किए हैं उसका पॉसिबल एनवायरमेंटल इम्पैक्ट पे, बिकॉज जेनेटिकली इंजीनियर्ड क्रॉप्स हो या फिर जेनेटिकली इंजीनियर्ड का जो चीज़ होता है, इट इज़ स्टिल डिबेटेबल, अभी तक क्लैरिटी नहीं मिला है। सम पीपल से इट इज़ गुड, सम पीपल से इट हैज़ सम एनवायरमेंटल इम्पैक्ट्स, सो लेट अस सी। अभी रिसेंटली क्या हुआ है, मोर देन अ सेंचुरी आफ्टर द अमेरिकन चेस्टनट ट्री बिकेम फंक्शनली एक्सटिंक्ट, अमेरिका का जो चेस्टनट ट्री था वो एक्सटिंक्ट हो गया, तो यूनाइटेड स्टेट्स ने क्या किया, इट इज़ वेइंग वेदर टू अलाउ ए जेनेटिकली इंजीनियर्ड वर्जन टू स्प्रेड इन द वर्ल्ड। इसी चेस्टनट ट्री का एक जेनेटिकली इंजीनियर्ड वर्जन कर रहा है, कौन कर रहा है, US कर रहा है। सो द कंट्री has already developed and field tested the genetically engineered version of this chestnut tree, that is nothing called Darling 58. Now this point can be asked in paper, Darling 58 kya hai, and it is now awaiting clearances from the government. Abhi tak clearance nahi mila hai, okay. Iski charcha abhi recently 15th COP hua tha UNCBD ka, okay, UNCBD ka recent 15th COP hua tha, to wahan pe bhi ye baat hui thi, काफ़ी डिबेट हुआ था, देर इज़ अ फेयर्स डिबेट ओवर द प्रोमिसेस एंड पेरिल्स ऑफ दिस जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्री दैट कैन बी लाइक इट वॉज अ पॉइंट ऑफ डिस्कशन हुआ था। अगर फॉर सक्सेसफुल हो गया सो इट विल बी द फर्स्ट जेनेटिकल इंजीनियर्ड फॉरेस्ट ट्री स्पीसीज प्लांटेड स्पेसिफिकली टू स्प्रेड फ्रीली थ्रू द फॉरेस्ट, ओके। तो ये काफ़ी बात हुई थी इसके बारे में, ओके, सो या दैट्स इट। सो सम मोर इन्फॉर्मेशन about this, while US is the only country that is considering the introduction of GE tree varieties in the wild, many others have been experimenting with GE tree varieties for commercial plantations. So US is considering this to be introduced into the wild, many other countries isko commercial plantations ke liye taiyari kar rahe hai, experiment kar rahe hai. 2002 mein China allowed the commercial plantations of 2 varieties of जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसेक्ट रेजिस्टेंट पॉपुलर ट्रीज। अकॉर्डिंग टू मलेशिया बेस्ड नॉन प्रॉफिट वर्ल्ड रेन फॉरेस्ट मूवमेंट, द कंट्री हैज़ प्लांटेड अराउंड दिस मच 1.4 million GE पॉपुलर ट्रीज किया है, ओके, बट ये कमर्शियल प्लांटेशन के लिए है। वेल चाइना इज द ओनली कंट्री वेयर कमर्शियल प्लांटेशन ऑफ GE ट्रीज हैज स्टार्टेड, US, जर्मनी, कनाडा आर ऑल्सो कंडक्टिंग फील्ड टेस्ट फॉर पॉपुलर वेराइटीज। सो पॉपुलर वेराइटीज कमर्शियल plantations and that too genetically engineered, so China is the only country, remember, okay.
2015 में यूएस एंड ब्राजील गेव द गो अहेड फॉर कमर्शियल प्लांटेशन ऑफ जीई वर्जन ऑफ लॉबलोली पाइन एंड यूकेलिप्टस ट्रीज, बट द प्लांटेशन डिड नॉट टेक ऑफ फॉर वेरियस रीजन्स. ब्राजील में भी द कंट्रीज नेटिव यूकेलिप्टस वेराइटी वॉज फाउंड टू बी मोर प्रोडक्टिव दैन टू जीई वेराइटीज, एंड इन द यूएस द डिसीजन ट्रिगर्ड मैसिव प्रोटेस्ट फ्रॉम लोकल कम्युनिटीज. सो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है आपको याद करना है. थोड़ा इंडिया की तरफ अगर देखेंगे तो इवन इंडिया हैज़ बीन एक्सपेरिमेंटिंग विथ ए जीई वेराइटी ऑफ रबर ट्री. इंडिया एक्सपेरिमेंट कर रहा है जेनेटिकली इंजीनियर्ड वेराइटी ऑफ रबर ट्री फॉर द पास्ट टू डिकेट्स. अब रबर जब हम बात करेंगे तो ऑब्वियसली एक रबर इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, द रबर रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जो कि केरला पे है. इट इज़ एन इंडियन गवर्नमेंट रिसर्च सेंटर. इट हैज़ रिसीव्ड क्लियरेंस फॉर फील्ड ट्रायल्स इन 2010, बट हैड टू अबॉर्ट इट्स प्लान्स आफ्टर द केरला गवर्नमेंट डिड नॉट अलाउ द ट्रायल्स. लेकिन अलाउ ट्रायल करने के लिए अलाउ नहीं हुआ. फिर 2021 में रिसेंटली द रिसर्च इंस्टीट्यूट अंडर द रबर बोर्ड गॉट द नॉड फ्रॉम द असम गवर्नमेंट टू कैरी आउट द फील्ड ट्रायल्स. अभी रिसेंटली फील्ड ट्रायल के लिए असम गवर्नमेंट से क्लियरेंस मिल चुका है. द जीई वेराइटी हैज़ बीन मॉडिफाइड बाई इंसर्टिंग एडिशनल कॉपीज ऑफ द जीन, दिस वन MnSOD, दैट इज मैंगनीज कंटेनिंग सुपर ऑक्साइड डाइस्म्यूटेज नाम है जीन का, विच एनेबल्स द प्लांट टू एक्सट्रीम टॉलरेट एक्सट्रीम क्लाइमेटिक स्ट्रेस. ओके, एक्सट्रीम क्लाइमेटिक स्ट्रेस सह सकता है दैट वेराइटी, दैट जीन वेराइटी. ओके, इंडिया हैज़ नॉट परमिटेड द पेटेंटिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, बट द रबर रिसर्च बोर्ड ऑफ इंडिया कैन रिसर्च कैन रजिस्टर GM रबर एज एन एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी एंड ऑब्टेन द एक्सक्लूसिव राइट ऑफ सेल. अभी तक इंडिया तो परमिट नहीं करता है लिविंग ऑर्गेनिज्म को पेटेंट करने के लिए, लेकिन रबर रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया रजिस्टर कर सकता है GM रबर को एज एन एक्सक्लूसिव प्रॉपर्टी एंड एक्सक्लूसिव राइट ऑफ सेल. सो ये एक मैप है जहाँ पे आपको क्लियर कट पता चल जाएगा. सो ये सब यूकेलिप्टस का है. ओके, रबर हमारा यहाँ पे है इंडिया में. ओके, रबर ट्रीज, अमेरिकन चेस्टनट. ओके, यहाँ पे है. सो वाइल चाइना अलोन हैज़ अलाउड कमर्शियल प्लांटेशन ऑफ जेनेटिकली मॉडिफाइड ट्रीज सो फार, मेनी अदर इंक्लूड इंडिया आर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं. इंडिया अभी तक अलाउ नहीं किया है कमर्शियल प्लांटेशन जेनेटिकली मॉडिफाइड ट्रीज के लिए, सिर्फ चाइना किया है. US को अभी तक क्लियरेंस नहीं मिला है. ओके, दैट US wants फॉर GE ट्रीज into the wild. ओके, फाइन. एक रिपोर्ट है द ग्लोबल स्टेटस ऑफ जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्री डेवलपमेंट. ये रिपोर्ट रिलीज किसने किया है? ये एक NGO है, द कैंपेन टू स्टॉप जेनेटिकली इंजीनियर्ड ट्रीज. तो जैसे कि मैंने अभी बोला कि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो कि इसको फेवर नहीं करते हैं, जेनेटिकली इंजीनियर थिंग्स को फेवर नहीं करते हैं. सो व्हाट आर द क्रिटिसिज्म्स एसोसिएटेड विथ जीई ट्रीज? क्रिटिसिज्म ये है कि अभी सिग्नेटरीज जो अभी UN CBD का जो COP15 हुआ था, तो वहाँ पे दे कॉल्ड ऑल द लाइक द मेंबर पार्टीज, उन्होंने ये बोला कि विल टू एक्सप्लिसिटली एक्सक्लूड जियो इंजीनियरिंग फ्रॉम द ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क दैट एम्ड टू हॉल्ट द शार्प एंड स्टडी लॉस ऑफ बायोलॉजिकल स्पीसीज. हाउएवर द बैन वाज नॉट इंक्लूडेड इन द फाइनल फ्रेमवर्क. काफ़ी ये चर्चा हुई थी कि हम ये जो जियो इंजीनियरिंग है ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क से हम उसको हटाते हैं, लेकिन फाइनल फ्रेमवर्क में ये बैन नहीं रहा. वेरी फ्यू कंट्रीज हैव इम्प्लीमेंटेड और फॉलोड द न्यूमरस इंटरनेशनल ट्रीटीज टू रेगुलेट एंड मॉनिटर लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म. LMO को रेगुलेट मॉनिटर के लिए बहुत ही कम कंट्री अभी तक ट्रीटी किए हैं. मोस्ट ऑफ द कंट्रीज आर येट टू डू इट. GE ट्रीज पोज ए हाई रिस्क ऑफ कंटामिनेटिंग अदर ट्रीज एंड डिपेंडेंट बर्ड्स एंड एनिमल स्पीसीज इन द एनवायरमेंट. ये भी एक है. अकॉर्डिंग टू द वाइट पेपर रिलीज एट COP15 बाई दिस नॉन प्रॉफिट एक ऑर्गेनाइजेशन है, वंस GE ट्रीज आर सक्सेसफुली स्प्रेड इन द वाइल्ड इट विल बी एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू ट्रैक और रिवर्स इट स्पीड. मतलब ऐसा कहा जा रहा है कि एक बार अगर वाइल्ड पे स्प्रेड हो गया सक्सेसफुली, तो उसको रिवर्स उसका स्प्रेड को रिवर्स करना और इवन ट्रैक करना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा. ओके, नाउ यहाँ पे क्योंकि हम UN CBD के बारे में लाइक रीडिंग रिसेंटली भी हुआ था, तो यू कैन कवर UN CBD फ्रॉम इंटरनेट. रिसेंट न्यूज़ पे है. सो ऑल द प्रोटोकॉल्स दैट इज कार्टेजेना
नागोया। ओके, यू हैव टू रीड ऑल दिस प्रोटोकॉल्स इन डिटेल, जो कि स्टैटिक एनवायरनमेंट का पार्ट है। अंडर द रबर एक्ट, तब हम रबर की बात किए तो इसको कवर कर लेंगे। अंडर द रबर एक्ट ऑफ 1970, सो रबर एक्ट एक लॉ है जहाँ से रबर बोर्ड एस्टेब्लिश हुआ था, जो कि एक स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, जो कि काम क्या करेगा, टू प्रमोट द जनरल ग्रोथ ऑफ नेशंस रबर इंडस्ट्री। ओके, तो रबर बोर्ड का हेडक्वार्टर है कोटायम केरला पे। ओके, तो इट विल प्रोवाइड सर्विसेज, रेगुलेटरी सर्विसेज, फाइनेंशियल एड, एनीथिंग फॉर रबर इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए, दिस इज़ द बॉडी। इट इज़ गवर्न बाई अ बोर्ड एंड इज लेड बाई अ डायरेक्टर। फिर देर आर टू हेवन ब्रीडिंग सबस्टेशंस, दिस थिंग्स आर नॉट, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। दिस मच यू कैन रिमेंबर, इट हैज़ कम फ्रॉम एन एक्ट, रबर बोर्ड। कमिंग टू नेक्स्ट टॉपिक, इंडिया ने नोटिस दे दिया है पाकिस्तान को फॉर अमेंडमेंट ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। इंडस वाटर ट्रीटी बहुत ही पुराना है, 1960 का है, ब्रोकर किया था वर्ल्ड बैंक ने बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान रिगार्डिंग शेयरिंग ऑफ रिवर इंडस बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। ओके, सो इंडिया ने एक नोटिस दिया है कि अमेंडमेंट के लिए एक नोटिस दिया है। अब क्या अमेंडमेंट है ये हम डिस्कस करेंगे। ओके, सो इंडिया ने इशू किया है टू अमेंड द इंडस वाटर ट्रीटी 1960। ओके, नोटिस गिव्स पाकिस्तान 90 डेज विद इन विच इट कैन एंटर इन टू एन इंटर गवर्नमेंटल नेगोशिएशन टू रेक्टिफाई द वायोलेशन ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। द प्रोसेस विल ऑल्सो अपडेट द इंडस वाटर ट्रीटी एज द सिचुएशन हैज़ चेंज इन द लास्ट 62 ईयर्स। काफ़ी सिचुएशन बदल गया है, ये बहुत पुराना ट्रीटी है, तो उसको चेंज करने के लिए इंडिया हैज़ गिवन नोटिस। इंडिया स्टेटेड दैट इट इज़ फॉलोइंग द इंडस वाटर एग्रीमेंट 1960 विद फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी। ओके, एंड पार्टिसिपेशन, हाउएवर ड्यू टू एक्शंस ऑफ पाकिस्तान देर हैज़ बीन एन एडवर्स इफेक्ट ऑन द प्रोविजन ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। ड्यू टू दिस इंडिया हैज़ बीन फोर्स्ड टू सेंड अ नोटिस फॉर द अमेंडमेंट ऑफ द इंडस वाटर ट्रीटी। सो एग्रीमेंट में क्या होता है, शेयरिंग होता है ईस्टर्न रिवर्स दैट इज रावी, सतलेज एंड डिस्ट्रीब्यूटरीज इन द इंडस वाटर सिस्टम वर एलोकेटेड टू इंडिया। अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अब लाइक इंडिया हैज़ टू मेंटेन द वाटर फ्लो ऑफ द वेस्टर्न रिवर्स, इंडस, झेलम, चेनाब एंड डिस्ट्रीब्यूटरीज, द किशन गंगा एंड द रातले हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स इन जम्मू कश्मीर आर ऑन द वेस्टर्न रिवर्स विच पाकिस्तान हैज़ ऑब्जेक्टेड टू। तो दोनों के बीच में काफ़ी इशूज़ हो रहे हैं। ओके, सो ये सब इशूज़, बिकॉज ऑफ ऑल दीज इशूज़ इंडिया हैज़ सेंट अ नोटिस रिगार्डिंग अ चेंज। सो इधर हम जो ज़रूरी एग्जाम के लिए, दर इज़ अ ट्रीटी, ट्रीटी में 1960 में हुआ था कराची में, वर्ल्ड बैंक ने मेडिएट किया था। द ट्रीटी एस्टेब्लिशेस अ प्लेटफॉर्म फॉर इंफॉर्मेशन एक्सचेंज बिटवीन द टू कंट्रीज। इट कंसर्न्स द यूज ऑफ पाकिस्तान वेस्टर्न रिवर्स, इंडस, झेलम, चेनाब एज वेल एज इंडियाज ईस्टर्न रिवर्स, रावी, ब्यास, सतलेज। ओके, ट्रीटी के हिसाब से इंडिया कैन यूटिलाइज ओनली 20% ऑफ इट्स टोटल डिस्चार्ज ऑफ वाटर, ओनली 20% इंडिया कैन यूटिलाइज। इट लेट्स ईच कंट्री टू यूज द रिवर्स दैट कैन बी दैट हैव बीन असाइंड टू देम फॉर स्पेसिफिक यूजेस सच एज एग्रीकल्चर एंड हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। द कोऑपरेटिव सिस्टम इज ओवरसीन बाई द परमानेंट इंडस कमीशन। ये जो ट्रिटी है इट इज़ ओवरसीन बाई ए कमीशन दैट इज द परमानेंट इंडस कमीशन। इट इंश्योर्स दैट टू कंट्रीज मीट वंस इन ए ईयर, मीट वंस इन ए ईयर टू डिस्कस द इशूज। अब इसी ट्रिटी का जो चैलेंजेस है इम्प्लीमेंटेशन में, एक तो चैलेंज है कि इंडिया पाकिस्तान का हिस्टोरिकल प्रॉब्लम है, बॉर्डर प्रॉब्लम है, कश्मीर प्रॉब्लम है, दैट इज ऑल्सो अ पार्ट। Although India is allowed to build hydroelectric power projects on western rivers, Pakistan has opposed the Kishan Ganga and Ratle plants, which are located on Jhelum and Chenab. ठीक है, Pakistan has objected to the building and technical designs of the Pakaldul and the Lower Kalnai hydroelectric stations, which are located in Chenab tributary, that is the Marusadar River. India has also expressed a worry about Pakistan's obstruction of the Fazilka drain, which has resulted in water contamination in border areas. तो ये सब challenges है for implementation of this treaty. तो Indus River के बारे में भी बहुत सारी information मैंने यहाँ पर cover कर दिया है, you can just go through it. It is important for your exam, you can pause the video and go through it and make notes from here. Okay. So this is the map of Indus water, Indus River, यहाँ से लेके यहाँ तक आता है। ठीक है,
So this here also you can check Indus, Jhelum, Chenab River. मैंने like in the information in a tabular format. Place of origin बोकर चू करके जगह है, नियर मानसरोवर से होता है. ओके यहाँ से मतलब क्या एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट ये है कि प्लेस ऑफ ऑरिजिन इम्पोर्टेंट है. ओके और जो मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट्स है, रिवर का नाम एंड द प्रोजेक्ट नेम यू हैव टू रिमेंबर. ओके इट इज़ इम्पोर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. डायरेक्ट क्वेश्चन या फिर मैं एज द फॉलोइंग रिवर का नाम और प्रोजेक्ट का नाम या फिर डैम का नाम दे विल आस्क. फाइन, यू कैन पॉज द वीडियो एंड कैन मेक नोट्स फ्रॉम इट. मैंने कवर यहाँ पे बियास का भी कर दिया है, सतलज का, भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट, हरी के सिरहिंद, गोविंद बल्लभ सागर डैम, झारखारी डैम, ये सब सतलज रिवर पे है. दिस इज द वे दे विल आस्क क्वेश्चंस. पोंग डैम इम्पोर्टेंट है. ओके वो बियास में है. नेक्स्ट, सेवियर द टैंक, दैट इज एक न्यूज़ में आया था अभी 23 जनवरी में. मणिपुर का एक हेमंग इज़ अ वर्सेटाइल इंग्रीडियंट इन एशियन कुजींस एंड पैक्स ए न्यूट्रिशनल पंच. ओके ये है तो सिंपली दे लास्क ये जो है हेमंग किस स्टेट का, ये मणिपुर में स्पेशल है. अदर नॉर्थ इंडियन स्टेट्स में भी है लेकिन मणिपुर में ज़्यादा फेमस है. इन सेप्टेम्बर बंचेस ऑफ क्रीमी वाइट फ्लावर्स अडॉर्न द हेमंग ट्रीज. उसका साइंटिफिक नाम ये है रूस चिनेंसिस दैट ग्रो वाइडली अक्रॉस मणिपुर एंड अदर नॉर्थ ईस्टर्न एरिया. इसका नीक नेम जो है वो है सेप्टेम्बर ब्यूटी. हेमंग को बोलते हैं सेप्टेम्बर क्योंकि सेप्टेम्बर में होता है. सेप्टेम्बर ब्यूटी. ओके एंड यहाँ पे जो जो मणिपुर के ट्रेडिशनल हीलर्स होते हैं जिनको माइबाज और माइबीज बोलते हैं, काइंड ऑफ ए डॉक्टर्स वहाँ का, तो दे प्रिस्क्राइब हेमंग फॉर कॉमन गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम्स लाइक डायरिया और डिसेंट्री के लिए. दे टेल टू हैव दिस हेमंग. ओके दे रिकमेंड ईटिंग द वाटर सोक्ड फ्रूट फॉर इंडाइजेशन एंड स्टोमक अल्सर. इवन इट इज़ यूजफुल इन ट्रीटमेंट ऑफ किडनी डिजीज एंड यूरिनरी स्टोन. तो काफ़ी मेडिसिनल हेल्पफुल भी हो जाता है इससे. ओके जस्ट रिमेंबर है मणिपुर का एंड अदर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में भी ये मिलता है. नेक्स्ट अभी बजट आएगा, एक दो दिन में बजट आ जाएगा. सो उसके लिए प्रिपरेशन चल रही है. तो एक हलवा सेरेमनी होता है. हलवा सेरेमनी होल्ड्स एट फाइनेंस मिनिस्ट्री पे होता है. मार्किंग, ये सेरेमनी मार्क करता है बिगिनिंग ऑफ बजट डॉक्यूमेंट्स प्रिंटिंग. ठीक है, हलवा सेरेमनी होता है यहाँ पे. सो ये जो बजट है इट विल बी द थर्ड पेपरलेस बजट टू बी प्रेजेंटेड इन पार्लियामेंट. 2021 में बजट वॉज प्रेजेंटेड इन पेपरलेस फॉर्म फॉर द फर्स्ट टाइम. सो फर्स्ट टाइम 2021 में हुआ था पेपरलेस. ओके ये थर्ड टाइम है. रिमेंबर 2023-24 विल बी द थर्ड पेपरलेस बजट प्रेजेंटेशन. ओके सो ये हलवा सेरेमनी होता क्या है. हलवा सेरेमनी इज़ नॉट जस्ट एन ओकेजन फॉर द फाइनेंस मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स टू शेयर द स्वीट डिश. हलवा इज़ ए स्वीट डिश जो कि हम इंडिया में काफ़ी फेमस है. बट ऑल्सो मार्क्स द बिगिनिंग ऑफ द कंपाइलेशन एंड प्रिंटिंग ऑफ डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड टू द बजट. जितना भी डॉक्यूमेंट्स है उसका कंपाइलेशन या फिर प्रिंटिंग शुरू हो जाता है इसी सेरेमनी से. द सेरेमनी इज हेल्ड एवरी बिफोर द लॉक इन प्रोसेस ऑफ द ऑफिशियल बिगिंस. तब ये लॉक इन प्रोसेस या फिर पीरियड होता क्या है. इट इज़ अ प्रोसेस वेन द कोर मेंबर्स ऑफ द टीम हु प्रिपेयर द बजट मूव टू द बेसमेंट इन द नॉर्थ ब्लॉक वेर दे रिमेन अंटिल द फाइनेंस मिनिस्टर अनाउंसेज द बजट इन द पार्लियामेंट. तब तक वो उसी नॉर्थ ब्लॉक में रहेंगे कि काफ़ी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन रहता है. सो दैट इज़ द लॉक इन पीरियड. ओके सो ये लॉक इन पीरियड से पहले हो जाता है. फिर उसके बाद दे विल बी इन द नॉर्थ ब्लॉक बेसमेंट में टिल द बजट कम्स ऑफ द फाइनेंस मिनिस्टर अनाउंसेज द बजट दे विल बी रिमेनिंग इन द नॉर्थ ब्लॉक. द मोमेंट सीतारमन टेबल्स द बजट द लॉक इन पीरियड विल कंक्लूड. एक बार बजट बाहर आए या फिर द मिनिस्टर टेबल्स द बजट सो द लॉक इन पीरियड विल बी ओवर. इट इज़ डन टू इंश्योर द सीक्रेसी ऑफ द बजट. दैट्स वाई द ऑफिसर्स कम आउट ऑफ द नॉर्थ ब्लॉक ओनली आफ्टर इट इज़ प्रेजेंटेड इन द पार्लियामेंट बाई द फाइनेंस मिनिस्टर. एक बार पार्लियामेंट में प्रेजेंट हो गया बाई द फाइनेंस मिनिस्टर दैट लॉक इन पीरियड विल एंड एंड दे विल कम आउट ऑफ द नॉर्थ ब्लॉक टू इंश्योर द सीक्रेसी ऑफ द बजट. नेक्स्ट टॉपिक EPFO. EPFO ने लॉन्च किया है एक मैसिव आउटरीच प्रोग्राम इन ऑल डिस्ट्रिक्ट थ्रू द निधि आपके निकट प्रोग्राम. ओके तो यहाँ पे
इट इज़ ए प्रोग्राम इन ऑल स्टेट्स। तो यहाँ पे मेन चीज़ ये है जो कि हमको पढ़ना है वो है EPFO के बारे में। यू कैन गो थ्रू द निधि के निकट प्रोग्राम, इट्स वेरी सिंपल, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन EPFO के बारे में जानना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। EPFO क्या है? EPFO इज़ अ बेसिकली स्टैट्यूटरी बॉडी है। तो इफ़ इट्स अ स्टैट्यूटरी बॉडी इट विल कम फ्रॉम एन एक्ट। द एक्ट इज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड एंड मिसलिनियस प्रोविजन्स एक्ट ऑफ 1952। काम क्या करता है? टू प्रोवाइड सोशल सिक्योरिटी टू वर्कर्स वर्किंग इन इंडिया। कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में आता है? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट। नाउ दिस EPFO इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर रेगुलेशन एंड मैनेजमेंट ऑफ प्रोविडेंट फंड्स। हम प्रोविडेंट फंड्स के बारे में बात करते हैं। जो प्रोविडेंट फंड को रेगुलेट और मैनेज कौन करता है? EPFO करता है। नाउ सम हिस्टोरिकल फैक्ट्स अबाउट EPFO। पहला प्रोविडेंट फंड एक्ट 1925 में पास हुआ था फॉर रेगुलेटिंग द प्रोविडेंट फंड्स ऑफ सम प्राइवेट कंसर्न्स। इट वॉज वेरी लिमिटेड इन स्कोप, लेकिन पहली बार 1925 में हुआ था। फिर क्या हुआ? 1929 में द रॉयल कमीशन ऑन लेबर, जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूट किया था, दिस रॉयल कमीशन ऑन लेबर, इट स्ट्रेस्ड द नीड फॉर क्रिएटिंग प्रोविडेंट फंड्स फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स। इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए प्रोविडेंट फंड क्रिएट करने के लिए द कमीशन प्रपोज्ड। फिर एक इंडियन लेबर कॉन्फ्रेंस हुआ 1948 में। इन दैट कॉन्फ्रेंस इट वॉज जनरली अग्रीड दैट द इंट्रोडक्शन ऑफ ए स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड फॉर इंडस्ट्रियल वर्कर्स शुड बी अंडरटेकन। फाइनली फिर कोल माइंस प्रोविडेंट फंड स्कीम आया, इट वॉज अ स्कीम 1948 में। फाइनली द एक्ट आया, दैट इज़ द 1952 एक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड एंड मिसलिनियस प्रोविजन एक्ट। और अब अगर कॉन्स्टिट्यूशन देखोगे, ये एक DPSP भी है। सी द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया एनेक्टेड 1950 नॉन जस्टिसिएबल डायरेक्टिव, मतलब DPSP, दैट स्टेट शैल विद इन द लिमिट्स ऑफ इट्स इकोनॉमिक कैपेसिटी मेक इफेक्टिव प्रोविजन फॉर सिक्योरिंग द राइट टू वर्क, एजुकेशन, द पब्लिक असिस्टेंट इन केसेस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, ओल्ड एज, सिकनेस एंड डिसेबलमेंट। ओके, एक वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम है, क्वेश्चन पहले से आ रखा है एम्प्लॉयमेंट पेंशन स्कीम के बारे में, यू कैन जस्ट गो थ्रू इट। ये भी स्कीम EPFO का ही है, 1995 का स्कीम है, अभी भी है द सोशल सिक्योरिटी स्कीम। इट मेक्स प्रोविजन फॉर पेंशन फॉर एम्प्लॉयज इन द ऑर्गेनाइज सेक्टर, नॉट इन द अनऑर्गेनाइज सेक्टर, इट इज़ इन द ऑर्गेनाइज सेक्टर आफ्टर द रिटायरमेंट, रिटायरमेंट के बाद 58 ईयर्स। एम्प्लॉयज हु आर मेम्बर्स ऑफ EPFO एम्प्लॉयज पेंशन स्कीम ऑटोमेटिकली बिकम एम्प्लॉय, दिस EPFO इज एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑटोमेटिकली बिकम मेम्बर्स ऑफ EPFO। तो ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन, इट इज़ ऑलरेडी आस्क्ड इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, मोस्टली दे विल नॉट आस्क बिकॉज क्वेश्चन विल नॉट गेट रिपीटेड, बट स्टिल देन यू कैन गो थ्रू दिस स्कीम अगेन। नेक्स्ट, G20 का ट्रॉयका हुआ है। G20 इस साल पूरा न्यूज़ में है, सो हैव टू कवर ईच एंड एवरीथिंग ऑफ G20। अभी ट्रॉयका मीटिंग हेल्ड हुआ अंडर चेयरमैनशिप ऑफ मिस आरती आहूजा, दैट इज सेक्रेटरी ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट। ओके, अब G20 का जो ट्रॉयका होता है वो होता क्या है? ट्रॉयका रिप्रेजेंटेड बाय द कंट्री दैट होल्ड्स द प्रेसिडेंसी। अभी इंडिया प्रेसिडेंसी होल्ड कर रहा है, सो ट्रॉयका वही करेगा। इसमें कौन कौन आते हैं? एक तो इंडिया करंट, प्रीवियस कौन था? इंडोनेशिया, आगे कौन आएगा? ब्राज़ील। ओके, ये तीनों बात करेंगे सो दैट एक कंटिन्यूटी रहे डिलीबरेशन में, या फिर जो भी बात कर रहे हैं, एनी नेगोशिएशन हो रहा है, तो एक कंटिन्यूटी रहे, जो साथ मिल के काम करेंगे। सो दिस इज G20 2010 से G20 लीडर्स एवरी ईयर मीट कर रहे हैं सिंस 2010। ठीक है, नाउ इट इज़ ए इंडिया इज़ अ पार्ट ऑफ G20। ओके, तो ऑफिशियल फर्स्ट ऑफिशियल मीटिंग 1919 में हुआ था। फाइन, दैट्स इट। नाउ शेरपा, G20 शेरपा अमिताभ कांत जो कि नीति आयोग में पहले थे, स्टार्टअप 20 डिस्कसिंग स्ट्रेंथनिंग स्टार्टअप इकोसिस्टम। तो यहाँ पे G20 का शेरपा के बारे में वी विल कवर। हु इज अ शेरपा? शेरपा एक पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होता है ऑफ द लीडर ऑफ द मेंबर कंट्री। ठीक है, अभी लीडर ऑफ द मेंबर कंट्री कौन? अभी इंडिया है, बिकॉज इंडिया कर रहा है, तो इंडिया की तरफ से एक पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव है एट द इंटरनेशनल समिट, सच G8 हो सकता है। तो अभी G20 की बात कर रहे हैं, G8 में भी शेरपा होता है, G20 में भी होता है, न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट में भी होता है, जिसको हम NSS बोलते हैं। प्लीज़ मेंशन इन कमेंट बॉक्स
ये न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट होता क्या? इट वॉज आस्क्ड सम 5 to 6 years बैक इन एग्जाम, मे बी इन 2015 इफ आई एम नॉट रॉन्ग, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया था. सो कैन यू प्लीज राइट व्हाट इज न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट, जस्ट टू लाइन्स. ओके, जो पर्सनली रिप्रेजेंट करता है, जो जब G20 की बात करें, एक तो फाइनेंस चैनल होता है और एक शेरपा चैनल होता है, मेनली एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क अदर देन एनी फाइनेंस वर्क. शेरपा चैनल, शेरपा इंगेज करता है इन प्लानिंग, नेगोशिएशन एंड इम्प्लीमेंटेशन टास्क थ्रू द समिट. फिर वो कोऑर्डिनेट करता है, ओके, कंसेंसस के लिए सीख करता है द हाईएस्ट पॉलिटिकल लेवल्स, पार्टिसिपेट करता है इन प्री समिट कंसल्टेशन, ये सब काम वो शेरपा करता है. द टर्म इज डेराइव्ड फ्रॉम नेपालीज शेरपा पीपल हु सर्व एज गाइड्स फॉर माउंटेनियर्स इन द हिमालयस. माउंटेनियर्स के लिए वो जो शेरपा, वो जो नेपाल में जो होते हैं, दे विल गाइड यू कि आप इस तरीके से जाइए. सो उसी से ये वर्ड आया है. ओके, सो बेसिकली शेरपास डिप्लोमेट्स होते हैं, मतलब आईएएस ऑफिसर हो सकते हैं, आईआरएस हो सकते हैं, सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल हो सकते हैं. तो अपॉइंट कौन करेगा? बाई द लीडर्स ऑफ देयर कंट्रीज, सरकार इसको अपॉइंट करेगी. मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज ऑर्गेनाइज किया एक वन डे डिलीब्रेशन मीट, जिसका नाम है मंथन. इसमें और कुछ है नहीं, सिंपली क्वेश्चन आ गया मंथन चार्टिंग न्यू पाथ रिलेटेड टू व्हाट है. ये मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत राज है, तो ऑब्वियसली रिलेटेड टू पंचायती राज का ही, रिलेटेड टू पंचायती राज ही है. ओके, टू डेवलप, टू रीवैम्प पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को और स्ट्रेंथन करने के लिए एक मीट हुआ था मंथन. वर्ल्ड का पहला इंटरनेशनल कोविड वैक्सीन इनकोवैक आ गया है अभी रिसेंटली, इंडिजिनियस है, ये लॉन्च हुआ है बाय मिनिस्ट्री ऑफ यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट साइंस एंड टेक. ओके फाइन, नेक्स्ट इज डीआरआई डिटेक्ट्स 18 नॉन इंडिजिनियस एनिमल्स इन एक चेक इन बैग से डिटेक्ट हुआ है. ओके, तो यहाँ पे हम कवर करेंगे डीआरआई. उससे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं जो रिकवर एनिमल्स, ये सब काफ़ी रेयर और थ्रेटेंड स्पीसीज है, इसको रिकवर हुआ है. ग्रीन एनाकोंडा, येलो हेडेड अमेजन पैरट, नाइल मॉनिटर, फिर रेड फुट टॉर्टोइस, ये सब, फिर ये सब हैंड ओवर किया गया है बनरघटा बायोलॉजिकल. बनरघटा बायोलॉजिकल कहाँ पे है? बेंगलुरु में है, बनरघटा नेशनल पार्क है उसी में है. ओके, तो ये जो चीज़ मिला है ये सब साइट्स में कवर्ड है, अपेंडिक्स टू में कवर्ड है. ओके, तो यहाँ पे साइट्स भी आपको कवर करना पड़ेगा. साइट्स इज़ अ वेरी नॉर्मल एनवायरमेंट स्टैटिक टॉपिक, यू कैन कवर इट. कन्वेंशन ऑन इंटरनेशनल ट्रेड ऑन एंडेंजर्ड स्पीसीज. तो यहाँ पे हम आज जो कवर करेंगे वो है डीआरआई, डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस. डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस क्या है? इट इज़ एन इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसी, 1957 में हुआ था. एंड इट फंक्शंस एज एन एपेक्स इंटेलिजेंस एजेंसी, किसके अंडर में? अंडर सेंट्रल बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम्स, CBIC. और ये जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेस एंड कस्टम्स किसके अंडर में? डिपार्टमेंट ऑफ टैक्सेस है, तो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर में है, अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, टू काउंटर द मेनेस ऑफ स्मगलिंग. कमेंट बॉक्स में लिखिए कि हाउ मेनी डिपार्टमेंट्स आर देयर अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, हाउ मेनी डिपार्टमेंट्स. ओके, करंट अफेयर में देर इज ए रिसेंटली क्रिएटेड डिपार्टमेंट अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, व्हाट इज द डिपार्टमेंट, ऑल्सो मेंशन इन कमेंट बॉक्स. इट इज इंडियाज अपेक्स एंटी स्मगलिंग इंटेलिजेंस इन्वेस्टिगेशन एंड ऑपरेशन एजेंसीज. तो ये क्या करता है? जो स्मगलिंग होता है ड्रग का, इलिसिट इंटरनेशनल ट्रेड इन वाइल्ड लाइफ का, एंड एनी एनवायरमेंटली सेंसिटिव आइटम, ये सब डिटेक्ट करता है, कर्ब करता है. सो इट ऑल्सो वर्क्स फॉर कम्बैटिंग कमर्शियल फ्रॉड्स रिलेटेड टू इंटरनेशनल ट्रेड एंड इवेजन ऑफ कस्टम ड्यूटी. सो DRI हैज़ ऑल्सो बीन डेजिग्नेटेड एज द लीड एजेंसी फॉर एंटी स्मगलिंग नेशनल कोऑर्डिनेशन सेंटर, दैट इज स्कॉड. तो ये सब चार्टर है ऑर्गेनाइजेशन का. ओके, सो यहाँ पे एक चीज़ है, ये CBI के साथ भी लाइजनिंग रखता है एंड थ्रू देम विद इंटरपोल के साथ भी लाइजनिंग रखता है, क्योंकि इंटरपोल एक इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है. CBI हमारे तरफ से, इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट करता है इंटरपोल में, तो उसमें भी आप लाइजनिंग वो रख सकते हैं. ओके, नाउ लीगल मैंडेट DRI का. लीगल मैंडेट ये है, सी दो इट्स अर्ली डेज वेर कमिटेड टू कम्बेटिंग स्मगलिंग, गोल्ड पे होता था 1957 में, ज़्यादा गोल्ड स्मगलिंग हो रही थी, तो उस टाइम पे ज़्यादा वो स्मगलिंग, गोल्ड स्मगलिंग पे काम करते थे. नाउ इट एड्रेसेस अ वाइड इंटरकनेक्टेड गैमुट ऑफ नारकोटिक्स, इकोनॉमिक क्राइम्स, वाइल्ड लाइफ क्राइम्स, एवरीथिंग.
DRA enforces provisions of the Customs Act in addition to जो कस्टम्स एक्ट है उसको भी इन्फोर्स करता है, प्लस बहुत सारे अदर स्टैटूटरी बॉडीज़ है उनको भी करता है, जैसे कि NDPS नारकोटिक्स का है, आर्म्स एक्ट एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इट इज़ ऑल्सो अ पार्ट ऑफ कैबिनेट सेक्रेटरीज नेशनल अथॉरिटी ऑन केमिकल्स वेपन कन्वेंशन। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम IR, विल कवर इट सम अदर डे बिकॉज इट विल बी इन न्यूज़, एनी डे इट विल बी ए न्यूज़, एनी टाइम इट विल बी ए न्यूज़, सो यू कैन कवर दिस ऑल्सो, केमिकल वेपन कन्वेंशन। तो इसको इंडिया ने साइन किया, तो इंडिया की तरफ से जो नेशनल अथॉरिटी है वो कैबिनेट सेक्रेटरी के अंडर में। व्हेन यू रीड दिस यू विल कम टू नो। ओके सो या ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन है, उतना ज़रूरी नहीं है। ओके नेक्स्ट इज टैब्ल्यू एक हुआ है 26 जनवरी पे, मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स शोकेसेस ट्राइबल वेलफेयर थ्रू क्वालिटी एजुकेशन इन एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल। तो एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स हो गया, इंपॉर्टेंट, वी हैव टू कवर दिस। तो ये मॉडल फर्स्ट इंट्रोड्यूस हुआ था 1997 में, किसके लिए, ट्राइबल स्टूडेंट्स को क्वालिटी एजुकेशन देने के लिए विथ रेसिडेंशियल फैसिलिटीज इन रिमोट एरियाज टू बिल्ड स्कूल्स एट पार विथ जवाहर नवोदय विद्यालय एंड केंद्रीय विद्यालय। केंद्रीय विद्यालय और जवाहर नवोदय विद्यालय के उनके पार पे, लाइक एट द लेवल ऑफ दैट स्कूल्स, ये एक स्कीम है। The scheme was overseen by Ministry of Tribal Affairs with maximum control of identifying new schools, recruiting, management and admissions lying with the state government. ये पहले था, okay, before 2018. अभी more power union government को आ गया। If you see here, पहले state government में ज़्यादा power था, अभी जो new guidelines आया है, revamp हुआ है scheme का, ज़्यादा power अभी like sanction, power to sanction schools, manage them, union government को दिया गया है। इवन ए नेशनल एजुकेशन सोसाइटी फॉर ट्राइबल स्टूडेंट, दैट इज़ NESTS भी सेटअप हुआ है, जो कि इंटरेस्टेड काम किया है टू द मैनेजमेंट ऑफ द स्टेट एजुकेशन सोसाइटी फॉर ट्राइबल स्टूडेंट्स व्हिच वुड रन द EMRS ऑन द ग्राउंड। फिर न्यू गाइडलाइंस सेट किया, एक टारगेट किया है फॉर सेटिंग अप EMRS इन एवरी ट्राइबल सब डिस्ट्रिक्ट एंड इंट्रोड्यूस्ड अ पॉपुलेशन क्राइटेरिया फॉर सेटिंग अप, एक पॉपुलेशन क्राइटेरिया भी सेटअप के लिए दिया गया है। ओके फाइन, पॉपुलेशन क्राइटेरिया ये है कि एवरी वन EMRS इन एवरी सब डिस्ट्रिक्ट दैट हैज़ एटलीस्ट 20,000 ऑड शेड्यूल ट्राइब्स। हियर वी आर टॉकिंग ओनली शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन विच मस्ट बी 50% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन ऑफ दैट एरिया, ये पॉपुलेशन क्राइटेरिया है। लेकिन कुछ इशूज़ भी है, टीचर रिक्रूटमेंट का इशू होता है, शॉर्टेज ऑफ टीचर्स है, लैंड एक्विजिशन का प्रॉब्लम होता है, एक्सक्लूजन्स। कमिटी नोटेड दैट द पॉपुलेशन क्राइटेरिया जो है, दिस इज़ द पॉपुलेशन क्राइटेरिया, तो ये कहीं ना कहीं डिप्राइव करता है स्कैटर्ड ट्राइबल पॉपुलेशन ऑफ द बेनिफिट ऑफ द EMRS। सो दीज आर द चैलेंजेस ऑफ द इश्यूज। नाउ ई वेस्ट साइकिलिंग टेक्नोलॉजी, एक इंडिजियसली डेवलप्ड ई वेस्ट साइकिलिंग टेक्नोलॉजी गिव ए फिलिप टू इंडियाज मिशन टू आत्मनिर्भरता एंड सर्कुलर इकोनॉमी। सर्कुलर इकोनॉमी इज रिलेटेड टू रीयूज। ओके तो एक PCB रीसाइकिलिंग फैसिलिटी CMET हैदराबाद पे हुआ है, इंडिजिनसली डेवलप्ड ई वेस्ट रीसाइकिलिंग टेक्नोलॉजी। ओके सो CMET क्या है, CMET इज अ सेंटर फॉर मटेरियल्स फॉर इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी, ऑटोनॉमस साइंटिफिक सोसाइटी अंडर MeitY, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन। यहाँ पे मिनिस्ट्री ने बोला, यहाँ पे वो जो लाइक द पर्सन हुआ स्टॉकिंग श्री केश कुमार शर्मा, उन्होंने ये बोला कि एक्सपेक्स स्कीम ई वेस्ट रिसाइकिलिंग इंडस्ट्रीज के लिए एक्सपेक्स स्कीम है, सो वी हैव टू कवर दिस स्पेक्ट स्कीम। दिस इज अ स्कीम दैट इज द SPECS, स्पेक्स फॉर प्रमोशन ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एंड सेमीकंडक्टर्स। ओके MeitY का है। तो डेवलपमेंट ऑफ सप्लाई चेन इज एसेंशियल फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स विथ हायर डोमेस्टिक वैल्यूज। The vision for National Pollution Electronics 2019 is to position India as a global hub of electronic system design and manufacturing, ESDM बोलते हैं, by encouraging and driving capabilities in the country for developing core components including chipsets and creating an enabling environment for the industry to compete globally. ये अभी चल रहा है ये स्कीम, स्पेक स्कीम, जस्ट गो थ्रू इट। रिलेटेड टू वॉट, इट्स रिलेटेड टू दैट इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स एंड सेमी कंडक्टर में है, ठीक है, MeitY का है, बस उतना याद रखना, बाकी सम पॉइंट्स यू कैन रिमेंबर, वेरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी इन नेचर। सो द लास्ट टॉपिक इज यूनियन मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस हरदीप सिंह पुरी रीडेडिकेट्स ONGC's आइकॉनिक सागर सम्राट एज ए मोबाइल ऑफशोर प्रोडक्शन यूनिट टू द नेशन। ओके सागर सम्राट,
अब हुआ क्या, यूनियन मिनिस्टर ने डेडिकेट किया, ये एक ड्रिलिंग रिग है सागर सम्राट एज ए मोबाइल ऑफशोर प्रोडक्शन यूनिट, ओके, जनवरी 28 में मिनिस्टर ने ये बोला, ही मोटिवेटेड द क्रू मेंबर ऑफ द सागर सम्राट होम ही कॉल्ड एनर्जी सोल्जर्स ऑफ द नेशन टू कंटिन्यू देयर एफर्ट्स फॉर इंडियाज एनर्जी सिक्योरिटी। अब ये सागर सम्राट है क्या? सागर सम्राट बेसिकली इट इज़ एन ऑयल ड्रिलिंग प्लेटफॉर्म, मुंबई हाई में है, विच इज़ 176 किलोमीटर्स अवे फ्रॉम द कोस्ट लाइन ऑफ मुंबई। अब किसके अंडर में काम करता है? ONGC के अंडर में काम करता है। द फर्स्ट, इट वॉज द फर्स्ट ऑफ शोर ऑयल रिग इन इंडिया विच ड्रिल द फर्स्ट वेल इन 1974, ओके। इट वर्क्स एज ए ड्रिल शिप एंड मर्चेंट वेसल विच इज़ यूज फॉर प्रिलिमिनरी ऑफ शोर ड्रिल्स फॉर न्यू सोर्सेज ऑफ ऑयल एंड गैस, ओके। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन आप पढ़ सकते हो। बॉम्बे हाई इज द लार्जेस्ट ऑयल एंड गैस फील्ड इन इंडिया, वॉज डिस्कवर्ड बाई अ रशियन ऑयल एक्सप्लोरेशन टीम विच वॉज वर्किंग फ्रॉम ए सिस्मिक वेसल नेम्ड, दिस इज द नेम, ड्यूरिंग 64 to 67। इन दिग्बो यासाम पे क्रूड ऑयल वॉज फर्स्ट डिस्कवर्ड इन द लेट 19th सेंचुरी एंड इन 1866 द फर्स्ट ऑयल वेल वॉज ड्रिल्ड, इट इज़ नोन एज असाम्स ऑयल सिटी दिग्बोई, रिमेंबर, वेयर एशिया का पहला ऑयल वेल वॉज ड्रिल्ड एज अर्ली एज 1901 द फर्स्ट रिफाइनरी बिगन हियर, दिग्बोई हैज़ द ओल्डेस्ट ऑयल वेल विच इज स्टिल इन ऑपरेशन असाम पे। नेक्स्ट टॉपिक इज 3 GAC दैट इज ग्रीवियंस अपेलेट कमिटीज नोटिफाई हुआ है एज पर द रिसेंट IT रूल्स 2021, ओके। तो ये क्या है, सी दिस इज द लास्ट टॉपिक ऑफ द डे, द IT रूल्स 2021 में IT रूल्स हुआ था। तो ये रूल्स ये बोलता है कि सोशल मीडिया कंपनीज लाइक फेसबुक शुड कंपल्सरी अपॉइंट ग्रीवियंस ऑफिसर्स बिकॉज सोशल मीडिया इज नॉट प्रॉपरली रेगुलेटेड। तो ये रूल बोलता है कि एवरी सोशल मीडिया कंपनी शुड अपॉइंट कंपल्सरी ग्रीवियंस ऑफिसर्स, दीज ऑफिसर्स शुड बी मेड फ्रॉम इंडिया, दे विल ओवरसी द कंप्लेंट्स मेड बाय सोशल मीडिया यूजर्स, बहुत सारे कंप्लेंट्स आते हैं तो दे विल सी। नाउ अभी मिनिस्टर ने क्या किया है, मिटी मिनिस्टर ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इज फॉर्मिंग अ कमिटी टू विच ऑफिसर्स विल रिपोर्ट टू, द कमिटी विल टेक कंटेंट मॉडरेशन डिसीजंस, कंटेंट अगर कुछ लाइक कंटेंट का प्रॉब्लम है, एनी इफ़ यू टेल समथिंग, इफ़ यू अब्यूज समथिंग और इफ़ यू टेल समथिंग टू एनीवन व्हिच इज़ नॉट प्रॉपर, सो उस कंटेंट को मॉडरेट करने के लिए दे विल टेक द डिसीजंस। पावर्स ऑफ द कमिटी क्या है, द कमिटी विल ओवरसी द ग्रीवियंस जुडिशियल मैकेनिज्म, इट विल चेक ऑन द कंप्लेंट्स फाइल बाय द यूजर्स, अ स्पेशल ग्रीवियंस ऑफिसर विल बी अपॉइंटेड, इफ द यूजर इज नॉट सेटिस्फाइड विद द एक्शंस टेकन बाय दिस ग्रीवियंस ऑफिसर ही कैन फाइल टू द ग्रीवियंस अपेलेट कमिटी। एक ग्रीवियंस ऑफिसर रहेगा वो डिसाइड करेगा, अगर इफ़ यू आर नॉट सेटिस्फाइड देन यू कैन गो टू द अपेलेट कमिटी, ओके। ये अभी हुआ है, सो द न्यूज इज द ग्रीवियंस अपेलेट कमिटीज अभी हुआ है। रोल ऑफ ऑफिसर क्या है, ऑफिसर द ऑफिसर रिपोर्टिंग टू द कमिटी शुड टेक द एक्शन विद इन द स्टिपुलेटेड टाइम, 72 hours ऑफ टाइम फ्रेम दिया गया है रिलेटेड टू कॉपीराइट इशूज एंड अदर इशूज दैट पोज थ्रेट टू इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया। अर्लियर टाइम पीरियड 15 days था, अभी 72 hours हुआ है, ओके। सो दैट्स इट फॉर टुडे, थैंक यू।